हेलो मिस खुशबू, प्लीज पिक अप द कॉल। खुशबू जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। मिस खुशबू, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। आपके चाहने वाला का कॉल आया है खुशबू जी, कृपया अपना फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। मिस खुशबू, आप किस काम में व्यस्त हैं? आपकी कॉल की रिंग बहुत देर से बज रही है। खुशबू जी, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगी खुशबू जी।